नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम मनीषा भरानी है और इजी स्नैक्स रेसिपीज़ में आपका स्वागत है। आज मैं आपको क्रिस्पी कॉर्न कबाब सिखाने वाली हूँ। ये कबाब की रेसिपी बहुत ही आसान है और इसकी सामग्री हमारे घर पे मिल जाती है। इसे आप शाम को चाय के साथ में, रात को डिनर में या तो कोई भी पार्टी में सर्व कर सकते हैं। ये सबको पसंद आती है। तो चलिए मकई के कबाब बनाना शुरू करते हैं। क्रिस्पी कॉर्न कबाब बनाने के लिए मैंने एक कढ़ाई ले ली है और उसके अंदर मैंने 1 टेबलस्पून तेल डाल दिया है। इसे मैं गरम करने के लिए रख देती हूँ। तेल थोड़ा सा गरम हो चुका है। इसके अंदर मैं 1/4 कप बारीक कटा हुआ प्याज डाल रही हूँ। मैं इसे मिक्स कर लेती हूँ। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो आप इसकी जगह पे बारीक कटा हुआ पत्ता गोभी भी डाल सकते हैं। अब मैं इसमें थोड़ा सा नमक डाल देती हूँ। नमक डालने से प्याज जल्दी कुक हो जाता है। प्याज बहुत ही अच्छे से तैयार हो चुका है। अब मैं इसमें बाकी के इंग्रेडिएंट्स ऐड कर देती हूँ। मैंने आधा कप हाफ क्रश की हुई मकई के दाने लिए हैं। मकई के दाने बॉइल्ड हैं, मैंने वो लिए हैं। उसे मैं कढ़ाई में डाल देती हूँ। आप जब भी ये कबाब बनाएं तभी हमेशा इस प्रकार से मकई को हाफ क्रश कीजिए, जिससे इसका टेस्ट बहुत ही बढ़ जाएगा। अब मैं इसे थोड़ी देर के लिए सेक लेती हूँ। दोस्तों, ये कबाब बहुत ही टेस्टी और बढ़िया तैयार होते हैं। आप इसको शाम को चाय के साथ में, रात को डिनर में या तो कोई भी पार्टी में सर्व कीजिए। ये सबको पसंद आते हैं। आधा मिनट हो चुके हैं और मकई अच्छे से सिक चुकी है। अब मैं इसमें आधा टीस्पून मिर्ची का पेस्ट डाल रही हूँ। मिर्ची का पेस्ट आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा ले सकते हैं। मिर्ची डालने के बाद मैं इसे थोड़ी देर के लिए सेक लेती हूँ। मिश्रण अच्छे से सिक चुका है। अब मैं इसमें 1/4 कप बारीक कटा हुआ धनिया डाल देती हूँ। 1 टीस्पून चाट मसाला, 1 टीस्पून गरम मसाला, स्वाद के अनुसार नमक। हमने पहले भी नमक डाला था, इसलिए हम नमक थोड़ा सावधानी पूर्वक ऐड करेंगे। अब मैं सारी सामग्री को मिक्स कर लेती हूँ। सारी सामग्री अच्छे से मिक्स हो चुकी है। अब मैं इसमें 1/4 कप मिल्क पाउडर डाल रही हूँ। अब मैं सारी सामग्री को अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। मिल्क पाउडर अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब मैं इसमें 1/4 कप चीज़ डाल रही हूँ। ये बिल्कुल ही ऑप्शनल है, अगर आपको डालना है तो ही आप इसमें डालिए। अब मैं सारी सामग्री को अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। चीज़ मेल्ट हो चुका है। अब मैं आंच को बंद कर देती हूँ और मिश्रण को ठंडा कर लेती हूँ। हमने जो मिश्रण तैयार किया है वो ठंडा हो चुका है। अब हम आगे की तैयारी कर लेते हैं। मैंने एक प्लेट ले ली है और जो हमने मकई का मिश्रण तैयार किया है उसे मैं प्लेट में ले लेती हूँ। अब मैं इसके अंदर आधा कप फ्रेश ब्रेड क्रम्स डाल रही हूँ। ब्रेड को मैंने मिक्सी में चर्न कर लिया है और उसका चूरा कर लिया है, उसे मैं डाल देती हूँ। पहले मैं आधा कप ब्रेड क्रम्स ही डालूंगी। अगर मुझे ज़रूरत लगी तो हम 1/4 कप ब्रेड क्रम्स और भी डालेंगे। अब मैं सारी सामग्री को अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ और मिश्रण को तैयार कर लेती हूँ। मुझे ये मिश्रण थोड़ा लूज लग रहा है, इसलिए मैं इसमें 1/4 कप ब्रेड क्रम्स और डाल रही हूँ। और अब मैं सारी सामग्री को मिक्स कर लेती हूँ। अगर आपको ज़रूरत लगे तो ही आप इसमें ब्रेड क्रम्स ऐड कीजिए। हमारा मिश्रण अच्छे से तैयार हो चुका है। अब मैं इसमें से छोटे बॉल्स बना लेती हूँ। आपको जो साइज़ के कबाब बनाने हैं वो साइज़ के आप बॉल्स तैयार कर लीजिए। मैं यहाँ पे मीडियम साइज़ के कबाब बनाने वाली हूँ। मैंने मिश्रण में से सारे बॉल्स तैयार कर लिए हैं। अब हम आगे की तैयारी करते हैं। मैंने एक बोल ले लिया है और उसके अंदर मैंने 2 टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर ले लिया है। अगर आपके पास कॉर्नफ्लावर नहीं है तो आप यहाँ पे मैदा भी ले सकते हैं। उसमें मैं आधा कप पानी डाल रही हूँ और इसे मैं अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। पहले हम आधा कप ही पानी डालेंगे, बाद में हम बाकी का पानी ऐड करेंगे। सारा मिश्रण अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब मैं इसमें बाकी का जो आधा कप पानी है वो डाल देती हूँ। टोटल मैंने 1 कप पानी लिया है। हमें ये जो स्लरी तैयार करनी है वो बहुत ही पतली स्लरी तैयार करनी है। मैंने एक प्लेट ले ली है और उसके अंदर मैंने ड्राई ब्रेड क्रम्स ले लिए हैं। ड्राई ब्रेड क्रम्स जो एकदम बारीक वाले हैं मैंने वो लिए हैं। कबाब बनाने के लिए मैंने सारी तैयारियां कर ली हैं। मैंने ब्रेड क्रम्स ले लिए हैं, स्लरी ले ली है, प्लेट ले ली है और हमने जो कबाब तैयार किए हैं वो ले लिए हैं।
हमने जो तैयार किया हुआ बॉल है वो ले लेती हूँ और उसे मैं स्लरी में डाल देती हूँ। स्लरी में उसे अच्छे से डिप करके जो भी एक्स्ट्रा पानी है उसे मैं निकाल लेती हूँ और इसे मैं ब्रेड क्रम्स में डाल देती हूँ। कबाब के ऊपर ब्रेड क्रम्स में अच्छे से कोट कर लेती हूँ। मैंने एक बार ब्रेड क्रम्स कोट कर लिया है। अब मैं इसके अंदर टूथपिक ऐड कर देती हूँ और इसे मैं प्रॉपर शेप दे देती हूँ। मैं कबाब को अच्छे से दबाते हुए टूथपिक के ऊपर लगा लेती हूँ। कि फ्रेंड्स, मैंने इस प्रकार से इसे ये शेप दे दिया है। पहले मैं कबाब को छोटा ही शेप दूंगी, हम बाद में इसे बड़े शेप में बनाएंगे। अब ये जो कबाब तैयार किया है इसे मैं वापस स्लरी में डाल देती हूँ और फिर से इसे मैं ब्रेड क्रम्स में डाल के मैं इसे अच्छे से कोट कर लेती हूँ। कबाब के ऊपर ब्रेड क्रम्स में अच्छी तरीके से लगा लेती हूँ और इसे मैं हाथों से दबाते हुए प्रॉपर शेप दे देती हूँ। अब मैं इसे तीसरी बार स्लरी में डिप कर लेती हूँ और जो भी एक्स्ट्रा स्लरी है उसे मैं निकाल लेती हूँ। अब मैं इसे तीसरी बार ब्रेड क्रम्स में अच्छे से कोट कर लेती हूँ। जब तीसरी बार अच्छे से ब्रेड क्रम्स कोट हो जाए तब मैं इसे हाथों से दबा के शेप दे देती हूँ। अब जब भी ये कबाब बनाए तभी हमेशा इसे तीसरी बार जब ब्रेड क्रम्स कोट हो जाए तभी उसे शेप दीजिए। इससे आपको इसे हैंडल करने में ईजी हो जाएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, ये इस प्रकार से हमें इसे तैयार करना है। बिल्कुल इसी प्रकार से मैं सारे कबाब तैयार कर लेती हूँ। ये जो कबाब है वो बाहर से एकदम क्रंची और अंदर से सॉफ्ट होंगे, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। आप इस प्रकार से तैयार होके आप फ्रिज में 2 दिन तक स्टोर कर सकते हैं। 2 दिनों तक ये कबाब बहुत ही अच्छे रहते हैं। मैंने सारे कबाब तैयार कर लिए हैं। अब हम आगे की तैयारी करते हैं। कबाब तलने के लिए मैंने कढ़ाई ले ली है और उसमें तेल रख के उसे गर्म करने के लिए रख दिया है। मैं चेक कर लेती हूँ तेल गर्म हुआ है कि नहीं। हाँ फ्रेंड्स, ये तेल गर्म हो चुका है। इसे मैं निकाल लेती हूँ। तेल गर्म हो चुका है और मैं कबाब को तल लेती हूँ। मैं 3 नहीं तो 4 कबाब ही एक साथ में तलूंगी। जब भी आप इस प्रकार की कोई भी रेसिपीज तैयार करते हैं तभी बहुत सारी रेसिपी को एक साथ में मत तलिए, थोड़ा थोड़ा करके तलिए, नहीं तो तेल का तापमान अगर ठंडा हो जाएगा तो सारे कबाब के अंदर ऑयल चला जाएगा। जब भी आप ये तले तभी इस बात का ज़रूर से ध्यान रखिए और जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तभी आप इसे तलिए। ये करने से आपके कबाब बहुत ही क्रंची और करारे रहेंगे। ये देखिए दोस्तों, बहुत ही बढ़िया कलर के तैयार हुए हैं। अब मैं इसे टिश्यू पेपर के ऊपर निकाल लेती हूँ। बिल्कुल इसी प्रकार से मैं सारे कबाब तैयार कर लेती हूँ। हमारे क्रिस्पी कॉर्न कबाब बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस लग रहे हैं। ये बनके तैयार हैं। मैंने इसे हरी चटनी और प्याज और टमाटर के सलाद के साथ सर्व किया है। आप इसे टमाटो केचप के साथ भी सर्व कर सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं। आप ये मकई के कबाब को बनाइए और अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करिए।